नमस्कार दोस्तों, आज हम बजाज डिस्कवर के आगे के व्हील की सर्विस करने जा रहे हैं। इसकी अच्छे से व्हील सर्विस करेंगे और ब्रेक शूज चेंज करेंगे। ठीक है, ब्रेक आ तो सही रहा, लेकिन बहुत दिनों से इसकी चेकिंग नहीं की, खोल के सर्विस नहीं किया, तो इसको अब सर्विस करना ज़रूरी। कभी ब्रेक शूज चिपक भी सकते हैं, रिस्क है इसलिए। और इसके साथ ही हम ये ब्रेक केबल में भी पीछे से दबाना गाड़ी को नीचे, इसमें भी आवाज़ आ रही है ना, आवाज़ वो भी ऑयलिंग करके बंद कर देंगे। ऑयलिंग के लिए आप दोस्तों रेड ऑयल यूज़ कीजिए तो अच्छा रहेगा। ठीक है, 5-10 रुपये का अलग से मिल सकता है, 10-20 रुपये का पाव 100 ग्राम ले आएँ और अलग से इससे ऑयलिंग करें। व्हील सर्विस करने के लिए सबसे पहले हम ये नट खोलेंगे। ठीक है, ये नट खोलने के लिए हमें ये 17 नंबर का पाना और ये पेचकस से इस साइड से यहाँ से पकड़ना होगा। ठीक है, के लिए ये नट खुल चुका है। इस नट खोलने के बाद हमें ये नट खोल देना है। हाथ से खोलो, हाथ से, बाकी पिलार से किससे भी खोल सकते हैं। ये नट खोलने के बाद ये केबल निकाल देंगे अलग से। फिर हमें ये ना मीटर केबल ओपन करनी है। इसके लिए एक स्क्रू यहाँ पे है, ये ओपन किया। ठीक है, ये ओपन करने के बाद इसमें चेन में से आवाज़ आ रही थी, चेन को हम निकाल देंगे। चेन देख सकते हो सूखी है बहुत, कपड़े साफ करके ऑयलिंग कर देंगे इसकी। एक्सल का नट खोलने के बाद एक्सल को हम पेचकस से की सहायता से यहाँ से पकड़ के इसे बाहर खींचेंगे। ठीक है, ये एक्सल बाहर आ चुका है। फिर इसको गाड़ी को थोड़ा धक्का देके व्हील को बाहर निकालेंगे। व्हील बाहर आ चुका है। व्हील को हम निकालेंगे इस ड्रम को। अब देख चुके हैं आप, लाइनर पूरी तरह से खींच चुके हैं। नहीं लाइनर लाना भैया, लाइनर पूरे खींच चुके हैं। ठीक है, इसको मैंने क्या कर रखा, पहले इसको जुगाड़ कर रखा था, ब्रेक बिल्कुल आ ही नहीं रहा था, तो पत्ती वेल का वीडियो मैं अलग से बना दूंगा। ठीक है, ये देखिए नए ब्रेक शू और ये ओल्ड, ये कितने घिस चुके हैं आप देख सकते हैं। ठीक है, अब हम चेंज करना, स्प्रिंग भी इसकी चेंज करनी होती है, लूज़ हो चुकी है, ब्रेक चिपकता है। खोलने के लिए इसको हम ओपन कर देंगे ऐसे, ये खुल गए। इनको साइड में रख दें, कुछ काम के लिए। अब हमें क्या करना है, इसको भी खोलना है और इसको एक बार साबुन से, सर्फ से अच्छे से धो देना। फिर इसकी ऑयलिंग करेंगे, हम इसकी सर्विस करेंगे। ठीक है, इसमें ब्रेक सेटिंग पैनल को खोलेंगे इससे। ब्रेक पैनल पेचकस की सहायता से यहाँ से ऊपर कर देंगे। खुल रहा है। इसके बाद इसको निकाल देंगे यहाँ से। ठीक है, इसकी सफाई अच्छे से करनी होगी हमें, इससे ब्रेक चिपके नहीं और आसानी से आ जाए। अब इसको हम धोएंगे, इसको भी निकाल देंगे, इसमें धूल लगते हैं, ये साफ़ कर देंगे। ठीक है, और इसको अच्छे से साबुन से, एक बार सर्फ से अच्छे से धो देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, हम थोड़ा सा सर्फ लेंगे इतना सा और इसमें डाल देंगे और थोड़ा पानी ले लेंगे। ये लेने के बाद हम पार्ट्स इसमें रख देंगे। ठीक है, पार्ट्स जो हम लेके आए उधर से इसमें रख देंगे और थोड़ा सा इसमें भी डाल देंगे, थोड़ा पानी। ठीक है, पानी ज़्यादा हो गया, सर्फ हो जाएंगे तो बाद में नया ले लेते हैं। सर्फ डालने के बाद हमें ब्रश लेना है और इसकी सफाई करनी है। इसी
इससे क्या जो कि ऑयलिंग करते हैं वो ऑयल चला जाता है अंदर, तो ऑयल से ब्रेक सही नहीं आता है। तो इसको तो मैकेनिक भाई इसलिए नहीं होते कि उनके पास इतना टाइम नहीं होता है और भी जगह सर्विस करनी होती है। अपनी गाड़ी अपन घर पे आराम से प्रेशर से साफ कर सकते हैं। तो लेकिन हम ड्रम को इस ब्रश की सहायता से इसे साफ करेंगे, ठीक है। ये है ब्रेक पैनल सेटिंग वाला, इसको भी साफ करेंगे। इसको साफ करने के बाद इधर से देखो कैसा मेरा खराब और ये साफ करना। डस्टबिन में डस्ट वगैरह है ना, ऑयल इससे ब्रेक चिपकता है, तो साफ कर देंगे। फिर ऑयलिंग कर देंगे रेड वाला, नया ब्रेक चिपकेगा नहीं, एकदम स्मूथ ब्रेक आएगा। फिर इसको धो लिया, अब इसको धो, ये धोएंगे, ठीक है। ये साफ करने के बाद ये लेंगे हम और इसे साफ कर देंगे। तो यहाँ साफ करना जरूरी है सभी जगह। इसमें ब्रश जा नहीं सकता, तो इसको हम कपड़े की सहायता से, अब कपड़े की सहायता से ऐसा कपड़ा लेंगे, इसकी सहायता से हम इसके यहाँ साफ करेंगे। इसको कपड़े से अंदर निकाल देना है, फिर इसको कपड़े को ऐसे करना है, ठीक है। ये हो चुकी है, इसे भी थोड़ा साफ कर लेते हैं। सब तरह से साफ कर देते हैं, ठीक रहेगा। ठीक है मेरे दोस्तों, अब इससे हम मोटर की सहायता से अच्छे से धोएंगे, ठीक है। इसको धोने के बाद अलग अलग तरीके से सर्विस कर लेंगे। ऑयल नहीं लगना चाहिए, इसमें ऑयल हो तो सब साफ करना है। लेवल के ड्रम को एक बार हम कपड़े से साफ कर देंगे, ठीक है, और थोड़ी देर इसको धूप में सुखा देंगे। ठीक है, अब हम इसकी फिटिंग कर देते हैं। इसके लिए पहले वाशर है जो अंदर डालना है, फिर इंजेक्शन से इसे रेड ऑयलिंग कर देंगे इसकी, ठीक है। इंजेक्शन का यूज़ इसलिए करता हूँ मैं क्योंकि अपन को जितना ऑयल चाहिए उतना ही बारीकी से कई जगह कॉपी जा नहीं पाती है, तो ये इससे सही हो जाता है, ऑयल सही लग जाता है सब तरफ। ब्रम डाल देंगे फिर इसके अंदर, ब्रम के भी साइड में यहाँ से ऑयल लगा देंगे, अंदर की साइड लगाना, ठीक है। जिससे ये ब्रम ज़्यादा चले, कट्टे नहीं, ज़्यादा ऑयल भी नहीं लगाना, वापस ड्रम में आ जाए और ब्रेक सही ना आए। अब नए ब्रेक शूज़ हम फिट करेंगे, स्प्रिंग भी चेंज कर रहे हैं। स्प्रिंग चेंज कर दे दोस्तों तो ठीक रहे, वैसे सही है पर चिपकती है कभी कभी। इसके लिए हम एक स्प्रिंग का इस साइड लगाएंगे, कोना इस साइड लगाएंगे, ये एक का क्रॉस में, एक इस साइड है और एक इस साइड। इसका भी ऐसे करेंगे, एक इस साइड, दोनों एक साइड कभी खुल जाते हैं, इसलिए उल्टे सीधे लगाने। लगाने के बाद इनको थोड़ा थोड़ा दबा देना है, निकलते हुए दिखाई, थोड़ा थोड़ा पिलार से ऐसे दबा देना है, ठीक है। ये देर निकलने जैसा हो रहा है, कगार पे है, इसको ऐसे करके आप भी पहले ही सेट कर देते हैं अपन।
तरह फिट हो चुका है, इस साइड भी ठीक है। अब ये वाला पार्ट है, इसको दबा देते हैं। तो थोड़ा ऑयल लगा देंगे यहाँ पे, थोड़ा सा यहाँ पे और थोड़ा सा यहाँ पे। उसके बाद हमें ये लगाना है। इसके लिए हमें इसको यहाँ से ऑयलिंग करनी है, यहाँ यही करनी, ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना, ध्यान रहे। इसको इसमें डाल देना है, ठीक है। उसके बाद हमें ये लगाना है, इसको यहाँ पे थोड़ा सा आगे रहना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये इसके सामने है, तो इसको थोड़ा पैनल को थोड़ा आगे रखेंगे, इससे ब्रेक से आएगा। जाने के बाद ये नट अपन को यहाँ लगाना है और इसके सामने ये बोल्ट लगाना है। इसको हम टाइट कर लेंगे अच्छे से। ये वाला लगाना है यहाँ पे, इसको गोल लगाना है, यहाँ रखना है, ठीक है। उसके बाद पूरा मंदिर डाल लेंगे और ये दोनों ब्रेक से जैसे पकड़ेंगे तो कोई इसमें वापस निकल गई, इसमें वापस दबाना पड़ेगा। ब्रेक सीट को ऐसे स्प्रिंग लगने के बाद हम ऐसे रखेंगे, फिर यहाँ लगा के ऐसे यहाँ रहेगा, ठीक है। एक लाइन में पहले सेट करेंगे यहाँ पे ऐसे, फिर एक जोर से खींचना पड़ेगा थोड़ा, खींचने के बाद ऊपर वाला खींचना पड़ेगा, नहीं ये टाइट है, थोड़ी दिक्कत आएगी। के बाद ऐसे थोड़ा सा ठोक देना है, ये सेट हो जाए, फिर चेक कर लेना कि इसमें निकल तो नहीं, रिवर्क कर रहा है नहीं। एलओएल सूख चुका है पूरी तरह से। इसके अंदर अगर आरी बत्ती है तो आरी से थोड़े से स्ट्रेच कर देंगे या फिर पेचकस से स्ट्रेच कर देंगे। इसके करने के बाद बेरिंग के लिए ऑयल डालना है अपने को, व्हील सर्विस में बेरिंग में ऑयल डालना ज़रूरी है। इस साइड के बेरिंग में डाल देते हैं ऑयल, इधर ज़्यादा हो तो चलेगा थोड़ा, लेकिन इधर थोड़ा कम डालना हमें, क्योंकि ड्रम में आ जाएगा तो ब्रेक सही नहीं आएगा। ठीक है, हमको एक बार हम ड्रम ऐसा सीधा रख के, ये जो सही संछेद है वहाँ पे इसके सामने रख के इसको हम डाल देंगे। ठीक है, ऊपर ये बेरिंग के इस साइड ये कवर लगा के फिर इसको ऐसे पकड़ेंगे, लग चुका है। इसके बाद अपन को एक्सल को एक हाथ से लेना है और अंदर डालना है। लग चुका है, अब हम इन्हें टाइट करेंगे इधर
और जो ना मीटर चेन थी उसमें से भी आवाज़ आ रही है, तो इसके हम ऑयल लगा के अंदर डाल देते हैं इसको। तो चेन में से आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, इसलिए चेन को पूरा ऑयल से भर देंगे और चेन को अंदर डाल देते हैं। यहाँ पे ये ऊपर रहेगा। उसके बाद यहाँ इस वायर के यहाँ पे ऑयल लगा देंगे थोड़ा। लगाने के बाद ये स्क्रू डाल लेंगे अंदर थोड़ी खींच के। ये अंदर लगा देंगे। फिर इसके अंदर वायर लगाने के बाद यहाँ से इसे पकड़ के बोल्ट टाइट कर देंगे। फिर बाद इसके बाद ये नट अच्छे से टाइट कर देंगे एक सरखा।